months. Hi everyone and welcome back to a new video, or if you're new here then hi, namaste, I'm Shreya and this is my very favorite weekend vlog. Aaj hai Friday, so I'm starting my weekend vlog from today and I'm vlogging after a very very long time. It's a work day, so I have to edit a client video, I have to edit my video. A few weeks ago I went on a trip with my family. We went to Kanatal. It is a very nice cute place. तो मैंने वहाँ पे भी व्लॉग किया था बट आई डिड नॉट पोस्ट इट और ना ही मैंने अभी तक क्लिप्स देखी हैं. सो आई एम प्लानिंग आई विल एडिट इट टुडे एंड पोस्ट इट टुडे. सो इफ यू हैवंट वॉच्ड इट, आई थिंक अभी तक वो वीडियो अपलोड हो गई होगी. सो चेक इट आउट चेक इट आउट. ओके एंड मूविंग फॉरवर्ड विद टुडेज व्लॉग, देयर आर नो प्लान्स. द एजेंडा फॉर टुडे इज वर्क, वर्कआउट एंड मे बी सम मिसलेनियस थिंग्स. सो एज वी प्रोसीड वो धीरे धीरे पता चलता जाएगा. So I think let's not waste time and just move ahead with the day. So as I said, it's a work day, so I have to sit for like hours straight on my desk and work on the laptop. तो मेरे को बहुत ज़्यादा back pain होने लगा था. It's better now. Firstly, I've started to do like exercises. I have been doing neck exercises and all. And another thing, I got an amazing thing which is working wonderfully for me. I got a posture corrector, and my mind is blown. It is so good. मतलब बहुत ही अच्छा है वो. Like I could actually feel कि अब मैं ऐसे नहीं होती हूँ. मैं ऐसे like straight रहती हूँ. Because you know it pulls you like that. This is what it looks like. And I got it from Mr. DIY, but I'm pretty sure ये Amazon पे भी मिलता है क्योंकि मेरे Amazon के added like wish list में था. But I went to Mr. DIY and I found it, तो मैंने वहाँ से ले लिया. I think if you are working like sitting at home and like you have to sit for like long hours, this is a must have for you. You just have to wear it like a backpack. Yeah. It's that easy. See, like you can just see the difference. Earlier I was like this. Now it's like I have to be like, you know, this is how it is. And to my surprise, like it's really good. Like I can just feel the difference. It hurts a little less now. So yes. If you want it, I will link it down. I mean, I'm not getting anything out of it, but I just don't want people to feel the pain that I'm feeling. So. Six and a half hours later. Okay, so I am almost done with my work. अभी भी काफ़ी सारा बचा है but I am going to prepare today's lunch. सब्जी बनाने वाली हूँ मैं. I think थोड़ा ऐसे mood change हो जाएगा. So let's go. सो ये रेसिपी बहुत ही ईजी है. हमें स्टार्ट करना है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाल के, यानी कि सरसों का तेल. फिर मैंने डाला है अजवाइन. फिर डालना है हींग. उसके बाद डालेंगे हम हल्दी पाउडर और साथ में धनिया पाउडर. फिर मिर्ची को छोटे छोटे पीसेस में काटना है और हम इसमें ऐड कर देंगे. और इसके बाद डालेंगे अदरक और फिर कर लेंगे इसे अच्छे से मिक्स. मैंने पहले से अरबी को बॉईल करके रखा हुआ था और उसको ऐसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर दिया है. अब इसको अच्छे से मिक्स करना है मसाले के साथ और उसे पकाना है 5 से 7 मिनट के लिए. फिर मैंने डाला है इसमें नमक और साथ में आमचूर पाउडर और फिर गरम मसाला. अच्छा हाँ, चिली पाउडर भी डाला था. सो येस, दैट टू. अब क्या, ऑफ कोर्स इन सबको अच्छे से फिर से मिक्स करना है. इसे पकाना है 10 मिनट के लिए और फिर हमारी सब्जी हो जाएगी रेडी. सो आई हैड माई लंच एंड आई फॉरगॉट टू रिकॉर्ड द एंड वाला क्लिप, हाउ इट रियली लुक्ड. But let me tell you, it tasted amazing. मतलब I am a big आलू fan और मेरे को हर चीज़ में अपना आलू चाहिए होता है. And since this is kind of like आलू, तो मेरा मन था कि you know I should try different vegetables also. तो इसलिए मैंने ये बनाया था. And surprisingly it is good. मतलब I will prefer कि आगे भी मैं सब्जियाँ और खाऊँ. So I'll give it a good 8 out of 10. तो I think मैं कभी कभी once in a while I can have this सब्जी.
one eternity later. So video ho gayi hai ready. It's exporting. Export hote hi main isko kar dungi upload. I am so tired. Also, I have this uninvited pimple on my face. Ek to I hardly get pimples. So whenever I get a pimple, whenever I get it, I'm not used to it and it annoys me so much. Like whenever I look at my face, I can just see the pimple right here and it's like giving me that ache. Main bola tha ki aaj ka plan hai work and workout. So hum workout nahi kar payenge because it's 8 right now and we had an impromptu plan that we are going for a movie. Ja rahe hain movie dekhne and the show is for 9:30. And it's 8 right now, so at least like 8:30 to nikalna hi padega for the movie. I'm happy that I finished my work. So yes, that's that. Let's go. Okay, I'm ready. Mujhe movie halls mein bahut zyada thand lagti hai, so that's why I always prefer to wear full sleeves. Makeup ke naam pe maine kuch nahi, bas lipstick lagaya hai. And I'm wearing my cutie little chumkas to match with my kurta. And I'm just going to apply my perfume. ये मैंने new लिया है अभी 3 दिन पहले. This is Date by Bella Vita and it's really nice. It stays for like a really long time. जो कि बहुत rare है. This is how it looks like. मैंने शायद ज़्यादा लगा लिया. Shit. So this is my dinner. ये है एक अंडा पराठा, साथ में ये सब्जी मैंने दोपहर को बनाई थी and थोड़ी सी रह गई है, so I am going to finish it right now and one little snack matti. So let's finish and then we can leave. सारी देख ले एक के बाद एक जो जो आ रही है. मिस्टर एंड मिस माही तो आप दोनों गए थे. मिस्टर एंड मिसेस माही से अच्छी होगी ये. नहीं अच्छी है, इसकी रिव्यूज अच्छी है. मुंबई में ये जोर की धो दो धो दो धो दो बारिश है? जैसे ही हवाई जहाज मुड़ा एयरपोर्ट की तरफ आने के लिए अचानक हुआ कर दिया. हेलो, सो आई एम बैक एंड गिव मी अ मिनट, अच्छे से बैठती हूँ. आई जस्ट केम बैक होम और अभी बज रहे हैं रात के 1. So if we talk about the movie was really very good. Like I genuinely really enjoyed. मतलब एक भी ऐसा moment नहीं था जब मैं bore हुई हूँ. And other than that, the storyline is fab. Kartik Aaryan is amazing in it. I feel like this is one of his best performances after प्यार का पंचनामा, of course. But that is a different genre. ये एकदम different है. I'm not a very big film critique, but I can give it a good 9 out of 10. Okay, let's talk about me now. So I am super hungry. Actually, इतना hungry तो मैं नहीं हूँ, but I am very very excited to try this because मैं ऐसे कॉलेज में खाती थी एंड शायद मैंने लास्ट ईयर खाया था व्हेन आई वेंट टू मजनू का टीला एंड दिस इज द ओजी मजनू का टीला लाफिंग. माय ब्रदर गॉट इट फॉर मी. वो आज मजनू का टीला गया था. सो अभी रात के 1 बज रहे हैं. दिस इज नॉट अ वेरी गुड डिसीजन आई नो बिकॉज इट इज़ एक्सट्रीमली स्पाइसी, बट साथ में कॉम्पनसेट करने के लिए मैं लाई हूँ cold coffee because I feel I need some sweetness in my life after this. So let's go, let's try. Here we go. Mirchi hai, mirchi hai. I just want to have all of it. And I don't eat spicy food a lot. 12 seconds later. So this is the last piece and I have to say that I give up because it's very very spicy. Fuck. Yeah, my spice tolerance is less. Main biscuit leke aayi hu. Apni cold coffee कुछ नहीं कर पाया मेरा. खत्म हो गया. हेलो यू गाइस एंड गुड मॉर्निंग. सो आज है सैटरडे एंड
आई एम जस्ट गोइंग टू गेट टू द पॉइंट. सो आई एम हैविंग ब्रेकफास्ट राइट नाउ. ब्रेकफास्ट इज स्पेशल. आई एम हैविंग अ प्रॉपर बंगाली ब्रेकफास्ट. सो आई एम हैविंग राधा वल्लभी एंड आलू सब्जी. ओके सो ब्रेकफास्ट इज डन. अब बात करते हैं आज के एजेंडा के बारे में. फर्स्टली माई हेयर इज आउट ऑफ कंट्रोल. एक तो आई वॉन्ट टू गेट अ ट्रिम, नॉट अ हेयर कट, अ ट्रिम. सो लास्ट टाइम आई वेंट टू द सैलून टू गेट अ ट्रिम. भैया ने मेरे को ऐसे कन्विंस किया कि मैं मना नहीं कर पाई एंड आई गॉट अ फुल फ्लेज्ड हेयर कट. और मेरे को बाल अपने जितने चाहिए थे उससे आधे हो गए थे. बट राइट नाउ आई डोंट वॉन्ट शॉर्ट हेयर, बट आई डेफिनेटली वॉन्ट टू गेट रिड ऑफ द स्प्लिट एंड्स एंड ऑल. तो मैंने सोचा है कि मैं खुद ही करूँगी. देन आई हैव माई डांस क्लास टूडे. सो एंड या टुमोरो इज फादर्स डे. सो मैंने सोचा कि आई विल ऑर्डर समथिंग फॉर पापा एंड आई वॉन्टेड इट टू बी ऑफ सम यूज. सो आई थॉट आई शुड गेट हिम अ बॉडी मसाजर. आई डोंट नो इफ इट्स लाइक अ गिफ्ट गिफ्ट, मतलब कोई बॉडी मसाजर देता है क्या गिफ्ट में. बट मुझे लगा कि यार इट शुड बी ऑफ सम यूज, यू नो, लाइक कपड़े, परफ्यूम, वॉच, ही हैज़ एवरी थिंग राइट. एंड दैट इज समथिंग दैट यू कैन लाइक हैव एज मैनी. सो वो पार्सल आ गया है एंड दिस इज ह्यूज. आई डिड नॉट एक्सपेक्ट इट टू बी लाइक सो बिग. एंड मैंने अमेजोन पे गिफ्ट वाला ऑप्शन पर टिक किया था. सो आई एम अज्यूमिंग कि इसके अंदर गिफ्ट रैप्ड होगा. लाइक आई डोंट नो हाउ इट वर्क्स. मैंने बहुत टाइम बाद किया तो मुझे याद नहीं है. सो आई जस्ट अनबॉक्स एंड चेक इफ इट नीड्स एनी यू नो पैकिंग. What it is, and it is not packed, so I'll go and get it packed properly. So this is a gun massager and I just thought it would be a nice and thoughtful gift because who doesn't need a massager. Now let's move on to the haircut that I'm very very excited about because I haven't, you know, done my haircut in a very long time on my own. Last time I did was I think during lockdown because tab koi option nahi tha. My haircut is done and this is how it looks. I tried to do like cotton bangs. I tried to give myself these beautiful cotton bangs and I have to say that I don't hate it. Matlab, I think I did a decent job and now I can see a change of shape. It looks better. The ends also look healthier. Maine, I think it is equal, right? Equal lag rahe na? Mujhe to lag rahe. Yeah. Let's just assume it is equal because hai yaar equal, ye lag raha hai equal. Come on, I think I did a decent job. Okay, if you want to see how I did the whole thing, you should go and check out my short video that I've shot. Yeah, check the YouTube short. Okay, so this is my final trimmed hair. Let me know what do you think in the comments down below, of course, and aage badhte hain. और अभी मेरे पास है ये मिनीसो के फेस मास्क. सो आई एम थिंकिंग अब जब ये मेरे पास है ही, सो लेट्स जस्ट अप्लाई अ फेस मास्क टुडे. आई एम जस्ट गोइंग टू टाई इट. सो आई एम थिंकिंग कि मैं आज ये बीटरूट वाला हेयर मास्क लगाऊंगी. एंड ब्रो की बहुत स्ट्रॉन्ग सेंट है. रे पटपट ना जाए कहीं. गॉट इट. इसमें मैं डालूंगी 2000 years later. Things you have to do for glowing skin. I have to keep it for 15 to 20 minutes. It is a decent time, so I think we can do that. A few minutes later.
A few moments later. So हम गए थे मार्केट, थोड़ा बहुत काम था एंड आफ्टर दैट ऑफ कोर्स इट वाज टाइम फॉर डिनर एंड वी डिसाइडेड टू हैव साउथ इंडियन फॉर डिनर दिस टाइम एंड हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया ये थाटे पोड़ी इडली. दिस इज़ जस्ट लाइक इडली बट इसका साइज बड़ा होता है और ये एक इडली होता है पूरा का पूरा. टेस्ट वाइज आई रियली लाइक्ड इट. आई लाइक द फ्लेवर्स दैट इट वॉज नॉट वेरी ओवरपावरिंग. इट वॉज जस्ट अ लिटिल स्पाइसी, जितना मुझे पसंद होता है उतना. एंड इन जनरल ऑल्सो द फूड वॉज वेरी वेरी गुड. इट्स अ न्यू प्लेस सो शाउट आउट टू द प्लेस. इट्स कॉल्ड कर्नाटिक कैफे इन सेक्टर 18 नोएडा. और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमने ट्राई करी जैसे कि ये वड़ा सांभर, देन पेपर डोसा. मम्मा ने लिया था एक घी रोस्ट मैसूर डोसा एंड ऑल दीज अदर थिंग्स. लेकिन जो थाटे इडली था दैट स्टूड आउट टू मी अ लिटिल बिट, तो इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा स्पेशल मेंशन दिया है. तो आई गॉट न्यू स्पेक्स टुडे एंड इट्स टाइम टू अनबॉक्स एंड वेयर इट, क्योंकि अभी पहले मैंने लेंसेज पहने थे. Hello, so this is Sunday and I am going back home from my dance class. I woke up very late और ऐसे उठ के मुझे realize हुआ that I have a class. बहुत जल्दी जल्दी मैं ready हुई and then I was here. I'm done with the class so that's good and now I'm super hungry. Also if you see I curled my hair. So I did heatless curls last night. मतलब मेरे को ऐसे ही मन किया तो मैंने कर लिया एंड इट वॉज काइंड ऑफ एन एक्सपेरिमेंट बट आई थिंक इट लुक्स डिसेंट. मतलब थोड़ा चेंज हो गया, काफ़ी चेंजेस हो गए इस ब्लॉग में मेरे बालों के साथ. पहले मैंने काट लिए, अब मैंने कर्ल कर लिए, कुछ भी चल रहा है. सो आई एम जस्ट इन अ फेस आई गेस. क्या है, वीकेंड ब्लॉग बन रहा है क्या ये? यस यार, एक इंसान के साथ रेडी होके रहना पड़ता है. कुछ भी डाल देती है. एक्चुअली हैड अ ग्रेट टाइम एंड काफ़ी अच्छा था. इतना अच्छा था कि मैं व्लॉग करना भूल गई. एंड दिस इज़ मी मेकिंग डिनर. आई मेड चना मसाला एंड आई हैड इट विथ राइस. और ये था मेरा संडे डिनर. या सो दिस इज़ द नेक्स्ट डे. आज मंडे है सो विच मीन्स हमारा वीकेंड व्लॉग यहाँ पे ख़त्म होता है. आई डिड क्वाइट अ फ्यू थिंग्स. काफ़ी लंबा वीडियो हो गया जितना मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, बट इसको और लंबा मैं नहीं बनाना चाहूँगी एंड आई एम सिंपली गोइंग टू एंड दिस ब्लॉग राइट हियर. आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो ऑन ट्यूजडे 9 PM. सो so,